So good afternoon, children. I hope you all are fit and fine. So let's start the revision. Today I will revise chapter 14. But before that, I want all the notes of class 3 students. So after completing my revision, I will ask you one by one and I will note down when they will send. Otherwise, I will not take test tomorrow. Without getting notes, I will not take test. Okay, so first of all, start revision. So through portal, I will start revision. So one by one, I will ask you. ये कौन कर रहा है स्क्रीन में? मुझे सबका नेम पता चल जाएगा कौन कर रहा है स्क्रीन में, सबका नेम, उसके बाद फिर मैं देखूंगी. You will behave like a nursery kid. So let's start. Chapter 14, that is water. What is the name of the chapter? Chapter 14. In this chapter, we have already learned different uses of water. What are the different sources of water? From where does the water come to our house? And how can we save the water? So I have prepared some MCQs type question. So let's revise these questions. So one by one, I will ask you. Mahi, first question. Yes, ma'am. Which container do we use to store in large amount? Which container do we use to store water in a large amount? Option one, jug, tanks. Bottle. Which is the correct option? Tank. So which container do we use to store water in large amount? Tank. Next answer. Yes, correct answer, Mahi. Laksh. Yes, ma'am. Next, we do not use dash for drinking. We do not use dash for drinking. River water, ocean, pond water, ocean water, none of these. We do not use ocean water. Yes. Ma'am, kyunki wo usme bahut zyada salty water. Yes, because ocean water is salty water. Akshat. Yes, ma'am. A lot of water is wasted in. A lot of water is wasted in. Cooking. Option C. Option D. Washing car. Washing car with a pipe. Yes. So, washing car with a pipe. Next question, Soham. Yes, ma'am. Dash can solve the problem of water shortage. Dash can solve the problem of water shortage. Purifying water, rainwater harvesting, drinking water. Dash can solve the problem of water shortage. Purifying water, rainwater harvesting, drinking water. Purify water. No. Please read this question. Dash can solve
the problem of water shortage. Water shortage की problem हो सकती है. Drinking water can solve the problem of water shortage. जब पानी की कमी होती है तब हम कौन से उपाय से पानी को स्टोरेज कर सकते हैं? Rain water harvesting can solve the problem of water shortage. हम सारा पानी वेस्ट कर देते हैं तो उसमें पानी क्या हो जाता है? शॉर्टेज हो जाता है. So how can we solve this problem? Rain water harvesting. Okay. So हम Yes, ma'am. Okay. Next, Aditya. Yes, ma'am. Dash is used to produce electricity, wood, oil, water. Dash is used to produce electricity. Electricity produce hota hai kis se? Wood se, oil se या water से? Sorry. Ma'am, water. Water, absolutely correct answer. Water is used to produce electricity. Very good, Aditya. Anya. Yes. Sea water cannot be used for drinking as contain large amount of. Sea water cannot be used for drinking. Sea water हम बहुत ज्यादा amount use नहीं कर सकते. किस लिए? उसमें क्या है? Mud. Contain large amount of mud. Sea water में mud रहता है बहुत सारा मिट्टी. Mud, salt, sugar. Mud. No, wrong answer, Anya. Wrong answer. Vidit. Ma'am, sea water cannot be used for drinking as it is contain large amount of mud, salt, sugar. Ma'am, salt. Absolutely right. Salt. Sea water cannot be used for drinking as it contain large amount of salt. Correct. Avishi. Avishi. Yes, ma'am. Are you there, Avishi? Yes, ma'am. आपका चेहरा नहीं दिख रहा है. Okay, please tell me this answer. A large amount of water covered the high mountain of Iceland. A large amount of water covered the high mountain of ice called. ये क्वेश्चन मैंने आपके बुक से दिया है. बताओ अभिषी. A large amount of water cover the high mountains of ice called glacier, sea, river. Which is the correct option? Avishi, are you there? Avishi, are you there? Your voice is not coming. Okay, Kashvi. Yes, ma'am. A large amount of water covered the high mountain of ice called. Mm.
You don't know the answer? No, ma'am. अच्छा किसको पता है? Who knows this answer? Raise your hand. Akshat, yes. Yes, ma'am. Tell me the correct answer. Ma'am, what is the question? A large amount of water covered the high mountain is called. Option A. Option A, absolutely correct. Option A. Tanish. Tanish. Yes, ma'am. You know the answer? Ma'am, option A. Option A, absolutely correct answer. Tanish and Akshar. A large amount of water covered the high mountain of ice is called glacier. Next. Next. Arya. Yes, ma'am. Dash is a precious liquid. Dash is a precious liquid. Water. Water, absolutely right. Water is a precious liquid. That's why we have to save the water without wasting. Dharia. Yes, ma'am. Half of the bodies of various plant and animal are made of. Half of the bodies of various plant and animal are made of air, water, none of these. Body ke half of the part kis se bhara hua rehta hai? Dhairya, wrong answer. Correct answer is water. हमारे शरीर में आधा से ज्यादा हिस्सा में क्या है? पानी है. वैसा ही प्लांट की बॉडी में भी है. सो हाफ ऑफ द बॉडीज ऑफ वेरियस प्लांट एंड एनिमल्स आर मेड ऑफ वॉटर, नॉट एयर. एयर इज रॉन्ग आंसर. वॉटर इज द करेक्ट आंसर. ओके, सो प्लीज, मैं आपको बहुत बार सभी को बोली थी चैप्टर रीड करो. Please read the chapter thoroughly. Try to find out some new questions. Prepare questions. Har ek line se aap question bana sakte ho. Tabhi wo chapter aapka complete hoga. Ye sare questions maine chapter ke andar se diya hai. Risha. Yes, ma'am. What is the word meaning of underground? Below the ground, above the ground, none of these. Ma'am, मैं को आप starting से दिखाओगे, मेरा नहीं हुआ है. Starting से अभी नहीं हो गया बेटा, starting से पढ़ाना हो गया है. You can, after this class, you can see the recorded video. What is the word meaning of underground? Ma'am, below the ground तो हम लोग portal से कर लेंगे तो आपको आ जाएगा ना आपके पास. बेटा ये अगर मैं पोर्टल से टुडे आई एम टेकिंग रिवीजन ओनली नॉट टेस्ट. टुमारो आई विल टेक टेस्ट. ओके, सो टुडे आई एम गोइंग टू रिवाइज ओनली. सो प्लीज अटेंड द क्वेश्चंस, लिसन द क्वेश्चंस केयरफुली, अदरवाइज यू कैन नॉट गिव द पेपर. सो टुमारो आई विल टेक टेस्ट, नॉट टुडे. सो विच इज द करेक्ट आंसर? बिलो द ग्राउंड. ओके, so what is the word meaning of underground? Underground means below the ground. Next, Chaitya Jain. Yes, ma'am. Dash of the earth's surface is covered with water. 2 by 3 means 3 by 4, 5 by 4. 3 by 4th. Ma'am. 5 by 4, 2 by 4. Chaitya. Ma'am, 5 by 4. No. Wrong. Wrong, Chaitya, wrong.
युवम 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 आर यू देयर? नो मैम, ये मैं देख रही हूँ, वो दूसरे नंबर से फॉलो कर रहा है आपके. ओके, सो कौन सा नंबर है वो? ओके, सो कविशा गोयल. कविशा? यस मैम. डैश ऑफ द अर्थ सरफेस इज कवर्ड विथ वॉटर. डैश ऑफ द अर्थ सरफेस इज कवर्ड विथ वॉटर. विच इज द करेक्ट आंसर? 2/3, 3/4, 5/4? नो, 5/4. नो, not 2/3. No, 3/4. Okay ma'am. 3/4 means हमारे जो पूरे अर्थ है ना, इसमें तीन हिस्से yes. में क्या है? पूरे तीन हिस्से में पानी है या लैंड है? पानी. Yes, about 3/4 of water surface is covered with water. The ocean seas contain most of the water, but this water is salty. We cannot use for drinking purpose. तो हमारे ये पृथ्वी में मैक्सिमम हिस्सा पानी से भरा हुआ है. तो वो किस पार्ट में डिवाइड है? कितने पानी कितने लैंड? 3/4. ओके, सो 3/4 इज द करेक्ट आंसर. मीन्स 3/4 of the earth surface is covered with water. Okay, ma'am. Please, again, I am requesting you all, read the chapter thoroughly. Tanish. Yes, ma'am. We use water for drinking, cooking, washing, all of these. मैम बगीस. हाँ मैम, ऑल ऑफ दिस. ऑल ऑफ दिस एब्सोल्युटली करेक्ट. ऑल ऑफ दिस. माही? यस मैम. व्हाट आर द नेचुरल सोर्सेस ऑफ वाटर अमोंग द फॉलोइंग? What are the natural sources of water among the following? River, ocean, rain. Natural resources. Option me. Option river, oceans and rain. River, ocean and rain. Option A, rivers. Ye natural option A, rivers. Option A, natural resources. नेचुरली तैयार हो जाता है रिवर. ऑप्शन ऑप्शन सी रेन. यस, ऑप्शन सी रेन. इट इज अ नेचुरल रिसोर्सेस ऑफ वाटर. सो व्हाट आर द नेचुरल सोर्सेस ऑफ वाटर अमंग ऑल द फॉलोइंग? रेन. रेन. यस, रेन इज द करेक्ट आंसर. लक्ष? यस मैम. We get underground water through tubewell, tube light, air pump. Tube wells. मैम, क्योंकि वो पहले एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदते हैं, फिर उसके ऊपर की ओर कुछ बनाते हैं, जिससे एक रस्सी बंधी होती है बाल्टी से, और कुछ ऐसा घुमाते हैं, फिर बाल्टी नीचे जाती है, थोड़ा पानी लेके आती है, फिर मैम पानी लेते हैं, फिर अपने घर लेके जाते हैं. मैम ऐसा बनाते हैं कुछ. अब से आप लोग क्या करोगे? सभी कोई थ्रू पोर्टल में मेरे साथ क्वेश्चन अटेंड करते जाओगे. ओके, नेक्स्ट क्लास व्हेन आई विल टेक द रिवीजन, दैट टाइम यू आल्सो अटेंड द
मैम पोर्टल ऑल्सो मीन्स व्हेन आई एम अटेंडिंग द क्वेश्चन यू ऑल्सो अटेंड द क्वेश्चन थ्रू पोर्टल. ठीक है, आप सभी भी अपने पोर्टल में अटेंड करोगे तो आपको खुद पता चलेगा हाउ मेनी क्वेश्चंस आर राइट हाउ मेनी क्वेश्चंस आर रॉन्ग. सो टू अगेन आई एम डिक्लेयरिंग टुमारो आई विल टेक टेस्ट चैप्टर 13 एंड चैप्टर 14. ओके, चैप्टर 13 एंड चैप्टर 14. यस मैम, मैंने जब मैं देखा कि मैम मैं बहुत नीचे गया नीचे गया नीचे गया तो मैम मैंने देखा एक यूनिवर्स टाइप कुछ चैप्टर है ईवीएस में. हाँ तो यूनिवर्स कुछ नाम है. हाँ, तो मैं बुक में सुनी है वो. अच्छा आप मुझे एक एक करके बताओगे नोट्स के बारे में. रोल नंबर वन, हुज रोल नंबर इज वन? Whose roll number is one? Akshat? Yes, ma'am. Ma'am, मेरे को class two का roll number सबसे पता है. Line wise हो गई मेरे भी. Okay, roll number wise छोड़ दो. एक-एक करके मैं पूछती हूँ पहले. Akshat, Akshat, please tell me chapter 12, 13 and 14. Notes. Different types of houses, types of houses मैंने पढ़ा दिया है. Chapter 12, 13 और 14. Notes completed or not? Akshat. Yes. Chapter 12, 13 and 14. Notes completed or not? मैम 12 तो हो चुके हैं, chapter और बचे हैं. अब मुझे ये chapter आज मुझे आप WhatsApp करोगे तभी आप कल टेस्ट दे पाओगे. ओके मैम. समझ गए? मैम आज मुझे टुडे आई वांट चैप्टर 12 एंड चैप्टर 13 टू चैप्टर्स नोट्स आई वांट थ्रू व्हाट्सएप. अदरवाइज टुमारो यू विल नॉट गिव टेस्ट. कल आप टेस्ट नहीं दोगे. नेक्स्ट मैम माही. Yes, ma'am. Chapter 12 and 13. Notes. Ma'am, give us 14. I don't know. रात के 10 बजे के पहले मुझे आपकी नोट्स व्हाट्सएप में चाहिए. चैप्टर 12 एंड चैप्टर 13. तभी आप टेस्ट दे पाओगे. तो मैम सबका नाम मेंशन कर रही हूँ. वन मिनट. माही अब मैम मेरा नहीं हो पाया है. युवम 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 आपका नोट चैप्टर 12 एंड चैप्टर 13. चैप्टर 12 एंड चैप्टर 13 रात के 10 बजे के पहले बिफोर 10 आई वांट द नोट चैप्टर 12 एंड चैप्टर 13 इन माय व्हाट्सएप नंबर. मैम आज आज रात को 10 बजने से पहले टेस्ट दूंगा. नहीं कल टेस्ट होगा. आप नोट्स जमा करोगे तभी आप टेस्ट दोगे. और ये टेस्ट का नंबर एनुअल एग्जाम में ऐड होगा. इसलिए मुझे आज इतना दिन तक आप सो रहे थे सभी बच्चों को मैं बोल रही हूँ. नाउ आई एम गोइंग टू रिवाइज दिस क्वेश्चंस. टिल नाउ यू हैव नॉट कंप्लीटेड द नोट्स. व्हाट इज दिस? What is this? मैं आज आप लोगों को बोल रही हूँ. आप बोलोगे मैम एक दिन में दो चैप्टर कैसे लिखूं? पर ये चैप्टर्स आपको तो बहुत पहले खत्म होना चाहिए. अब तो मैं नहीं सुनूंगी. मुझे आज के आज सभी बच्चों की मैं अलग अलग और नहीं पूछ रही हूँ. युवम कविशा लक्ष रिशा आदित्य आर्या धैर्य अनमोल आन्या विदित काश्वी कविशा सोहम एंड अविशी. यस सोहम. मैं चैप्टर 12 चैप्टर 13 कंप्लीट है. वेरी गुड. देन सेंड मी इन माय व्हाट्सएप नंबर. ठीक है. आप एक बात करो
कल मैं टेस्ट लूंगी चैप्टर 14 की, तो नेक्स्ट वीक से आपकी हॉलीडे शुरू हो रही है। आफ्टर हॉलीडे सभी बच्चों की जितने भी एनुअल पोर्शंस आ रहे हैं सभी की नोट्स कंप्लीट होनी चाहिए। मीन स्कूल रीओपन मैम हॉलीडे कितने दिन की रहेगी? 25th to 3rd January, 25th December to 3rd January means after vacation. Listen, after vacation, I want all the notes in my WhatsApp number. Vacation के बाद जितने भी बच्चों का chapter 30 तक खत्म हुआ है उसके बाद वो मुझे नोट्स भेजेंगे 3 जनवरी के बाद, 3rd January के बाद। मैम 3 जनवरी तक तो हो जाएगा मैम, बट मैम ज्यादा नहीं हो पाएगा। अब देखो चैप्टर 14, चैप्टर 17, चैप्टर 18 और ये चार चैप्टर ही एनुअल में आ रहा है। कौन कौन से चैप्टर? चैप्टर 14 मतलब एनुअल सिलेबस में जो बचा रहेगा। आपके एनुअल में कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं? चैप्टर 12, 13, 14, 17, 18 पांच चैप्टर सिर्फ आ रहे हैं। ओनली 5 chapters इज कमिंग इन एनुअल एग्जाम। सो चैप्टर दोनों चैप्टर आप लोग आज रात को मुझे दोगे, चैप्टर 12 एंड चैप्टर 13। जो 3 chapters बचा रहेगा वो मुझे वैकेशन के बाद दोगे। इज इट क्लियर टू ऑल? ठीक है, 25 दिसंबर से 25 दिसंबर टू 3rd जनवरी आप लोगों की हॉलीडे रहेगी। सो 3rd जनवरी के बाद जिस दिन ही क्लास रहेगा उसी दिन मुझे सारे बच्चे व्हाट्सएप करेंगे, और जिसका व्हाट्सएप नहीं आएगा वो ना क्लास अटेंड करेगा, वो स्कूल आके मुझे लेटर लिख के देगा। ही और शी हैज टू गिव अ क्लैरिफिकेशन एक्सप्लेनेशन लेटर, अदरवाइज दे विल नॉट सिट इन एनुअल एग्जाम। वो एनुअल एग्जाम में भी नहीं बैठेगा जिसका नोट्स कंप्लीट नहीं है। ऐसा ही है इंग्लिश में भी। इंग्लिश का भी नोट्स पूरे वैकेशन में कंप्लीट करोगे, क्योंकि वैकेशन के बाद कोई भी नोट्स पेंडिंग नहीं होनी चाहिए। चलो चैप्टर 13 की कुछ क्विज अटेंड करते हैं। ये देखो चैप्टर 13। यस माही बोलो। यस माही, यस माही बोलो। यस मैम। क्या पूछना है आपको? मैम मेरे को ये पूछना था कि बस आज 10 बजे तक 12 और 13 बस भेजना है ना? हाँ, ओनली 12 and 13। अगर 14 नहीं चाहिए मुझे, 14 अभी वैकेशन के बाद। अब देखो ये क्विज जो है, दीज ऑल क्विज इज फ्रॉम चैप्टर 13। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। डैश आर केप्ट एट होम फॉर फन एंड फ्रेंडशिप, विच इज द करेक्ट आंसर? युवम, युवम। यस मैम। पढ़ाई कौन सा आंसर हो रही है? बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं हो रही है युवम की। मुझे आज रात 10 बजे के पहले नोट्स चाहिए। देखो ये क्वेश्चन, डैश आर केप्ट एट होम फॉर फन एंड फ्रेंडशिप, डोमेस्टिक एनिमल, पेट्स, वाइल्ड एनिमल, नन ऑफ दीज। पेट्स, पेट्स इज द करेक्ट आंसर। Pets is the correct answer and others are wrong. Next. Aditya. Anmol. Anmol.
नेक्स्ट क्वेश्चन अनमोल. अनमोल ओके धैर्य जैन. धैर्य जैन धैर्य योर वॉइस इज नॉट कमिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन डैश इज डोमेस्टिक एनिमल. धैर्य जैन. यस मैम. डैश इज डोमेस्टिक एनिमल. डैश इज डोमेस्टिक एनिमल. फ्रॉग काउ ज़ेब्रा नन ऑफ दीज. काउ मैम. काउ. काउ इज अ डोमेस्टिक एनिमल. वेरी गुड. नेक्स्ट कविशा एकाश्वी. काउज एंड बफेलोज आर डैश ईटिंग. काउज एंड बफेलोज आर डैश ग्रास. ग्रास मीट मिल्क नन ऑफ दीज. ग्रास. ग्रास एब्सोल्युटली राइट. Anya. Yes. Doctors who attend to health problem of animal are called surgeon, physician, veterinary doctor. None of these. Which is the correct answer? Bolo. I think. Surgeon, veterinary, physician, or none of these. Which is the correct answer? Veterinary doctor. Doctor, veterinary doctor. Doctor who attend the health problem of animal. Animal ki jab health problem hai, to hum kiske paas le jaate hain? Animal ko? Veterinary doctor. Doctor ke paas. Soham. Yes, ma'am. Next question. What is the word meaning of grazing? What is the word meaning of grazing? Eating grass for where it is growing. Grow. Yes, eating grass where it is grow. Eating grass from where it is grown. Okay. Next. फटाफट इसको लिख इंग्लिश में. थर्टीन का तो हम मैडम चिल्लाएगी. थर्टीन को क्लियर बैंक से लिखेंगे. बस लिख क्वेश्चन से लिख आई होप चैप्टर 13 एंड चैप्टर 14 रिवीजन हो गया है शॉर्ट क्वेश्चंस की एमसीक्यूज की. सो आई होप यू ऑल आर रेडी फॉर टुमारोज एग्जाम. बिफोर दैट submit notes in my WhatsApp number. Okay? And I will record it. Whosoever submitted and those who are not submitted their paper or notes, tomorrow they will not give the exam. Okay, Tanish? Tanish? Yes, ma'am. Notes completed? नो मैम. मैम पर 10 बजे के पहले तक मैं आपको भेज दूंगा आपके व्हाट्सएप ग्रुप में. और भेजोगे मतलब ऐसा नहीं कैसे भी फोटो ले लिए. अब मैडम समझे मैडम कैसे पढ़ेंगे. नो यू हैव टू टेक अ प्रॉपर फोटोग्राफ विद द हेल्प ऑफ क्या नाम थे वो ऐप का भूल जा रही हूँ मैं. मैम डॉक स्कैनर. कैम स्कैनर और डॉक स्कैनर. यस ठीक है. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So please take yes, the ma'am. Photographs in a proper manner. Otherwise, I'm not able to check your copy. So yes, please. Ma'am. Yes, ma'am. And after holiday, I will check rest of the chapter. Yes, ma'am.
मीन्स चैप्टर 14 आपकी बचा रहेगा, चैप्टर 14, चैप्टर 17 और 18, बस तीन चैप्टर बचा रहेगा, ये आप हॉलीडे के बाद भेजोगे। यस मिस मैम। ठीक है मैम, वो ये पांच चैप्टर ही सिर्फ उसमें क्या बोलते हैं एनुअल एग्जाम में। यस ओनली 5 चैप्टर्स आर कमिंग। ओके मैम इन एनुअल एग्जाम। ओके सो हाफ ईयरली का भी मैम ये इंग्लिश सिर्फ मुझे रीशा था। हाफ ईयरली का भी जो नोट्स है वो भी मैंने अपना मेल खोल के चेक की, सिर्फ रीशा का मुझे नोट्स मिला, हाफ ईयरली का भी किसी ने नोट्स नहीं भेजा। मतलब ऑनलाइन क्लास सिंपली अटेंड करना है बस, उसके बाद बंद करके रख देना है ना, सिंपली यूर अटेंडिंग द क्लासेस। मैम मैं आपको क्या बोलते हैं हाफ ईयरली का भेजा था। हाँ किसमें? मैं आपके ग्रुप में भेजा था। आप मतलब मैम मैं सब मैं आपके ग्रुप में आपका भेजा था, सुमन मैम के ग्रुप में सुमन मैम को भेजा था, और क्या बोलते हैं अनुराधा मिश्र मैम के ग्रुप में उनका भेजा था। कुछ नहीं मिला मुझे ईवीएस का नोट्स। मतलब यू आर सिंपली अटेंडिंग द क्लास एंड आफ्टर दैट होल डे यू आर प्लेइंग एंड वॉचिंग टीवी, प्लेइंग गेम्स, all these things you are doing. So do it fast, chapter 12 and chapter 13. Okay? Yes, ma'am. Okay, take care. Bye. Bye, ma'am. Bye.